तो भाई आज स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी गिर गया है, बट ये स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी अमेरिका का नहीं है बल्कि ब्राजील का है। अब तुम्हें भी ये वीडियो देख करके शायद ऐसा लग रहा होगा कि ये वीडियो एआई से बनी हुई है, लेकिन ये वीडियो एआई से नहीं बनी हुई है, ये वीडियो ब्राजील की है और ये वीडियो एकदम रियल है। दरअसल हुआ ये कि आज ब्राजील में बहुत ज्यादा तेज हवाएं चल रही थी, जिसकी वजह से ब्राजील में बना हुआ स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी का बनी हुई रेप्लिका बहुत तेज हवाओं के कारण नीचे गिर जाती है। तो आज ब्राजील में वेदर बहुत ज्यादा खराब था और आंधी और तूफान जैसा था और हवाएं 90,000 किलोमीटर की स्पीड से चल रही थी। इसी वजह से ये घटना हुई है और इसी वजह से ये रेप्लिका नीचे गिरी है।